क्या तुम्हें पता है अगर तुम 4 ब्रेड लेकर उसकी साइड्स को निकाल लेते हो और बची हुई साइड्स को तुम मिक्सी में ग्राइंड करके उसका क्रम बना लेते हो। उसके बाद 3 चम्मच मैदे में थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और पानी डालकर इसकी एक स्लरी बनाते हो। एक पैन में पानी डालकर कॉर्न्स को बॉईल करते हो। उसी पानी में कटी हुई पालक को भी ब्लांच कर लेते हो। ठंडे पानी में डालने के बाद तुम इसे स्क्वीज करके निकाल लेते हो। बॉइल्ड कॉर्न को तुम मिक्सी में दरदरा सा पीस लेते हो। इसी पालक में ऐड करके 1 कप चीज, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, ब्लैक पेपर, सॉल्ट ऐड करके अच्छे से मिक्स करते हो। उसके बाद तुम ब्रेड पे पानी लगाते हो। फिलिंग लगाकर तुम इसे स्लरी में डिप करके ऊपर से ब्रेड क्रम्ब में कोट करके गर्मा गर्म तेल में जब तुम फ्राई करते हो, देन यू रियलाइज दैट तुमने घर पर ही चीज़ कॉर्न कटलेट्स बना के तैयार कर लिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं, लाइक शेयर फॉलो करना।